यार चाचा तो चले गए, चलो पटाखा ही दगाया जाए। तुमका जोन करना है करो, समझो। हमारा भेजा ना खाओ। अरे चाचा आ गए, अरे चाचा चाचा आ आ गए। गए चाचा। क्या हुआ चाचा, बहुत ज्यादा कूटे गए हो का? हाँ कूटे गए, गए कूटे, तुमका का है? अरे दिवाली है, सभी लोग नाचत हैं, गावत हैं, पटाखे दगावत हैं। अरे तो पटाखे दगावत हैं, चाची तो तुम्हें इनका दगा दी। ऐसा है, यहाँ बैठना हो तो इज्जत से बैठो, न उतारा जूता मुंह में बजा दिया। कहे चाचा आए तो नंगे पैर हो, लगते भाई चप्पलें तुम्हारे मुंह मुंह चली। हाँ इतना चलने की टोट कहीं है। बकलो लो क्या यार तुम एकदम से। बैठना बैठ रहे, हट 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 हट। गुस्सा कह रहे हो चाचा, बैठे रहने, बैठो तुम। बैठो तुम बैठो। और चाचा हैप्पी दिवाली। का चाचा पीठ में कोई चटाई बांध दिख रहे का? बड़े तुचके फुचके दिख रहे हो। ए पकड़ो का, पकड़ो साले को पकड़ो, आज एक के सिर में बमन लगाना है, पकड़ो साले को पकड़ो, भागो ना, पकड़ो अरे पकड़ो भागो पकड़ो। भाई जोली बाबा है। इतना सूते गए हैं फिर भी चौड़ी आ रहे हैं। अरे बड़े गधा आदमी हो यार तुम, हम चौड़ी आ रहे हैं, हम तुम्हारे गुर्दे कहे छिले जा रहे हैं। ज्यादा न चौड़िया, ने बुलाई अभी चाची का। काहे यार, बहन तो दगाए गए हैं, अब बस फटना बचा है। बच्चा तुम तक कायदे से बैठो, उठा के फेंक दी ना नाली में, जिंदगी भर हाथ से टट्टी नहीं निकलेगी। कहे चाचा चाची से डरा तो का। ऐसा कुछ नहीं है यार, ये सब पुरानी बातें हैं। अब चाची हमसे सही में दब के रह लगी, अभी जब लग गए रहे तो इनका 36 ठो कंटाप मार के आ रहे हैं। चाचा गिन लियो, कहीं ज्यादा तो नहीं भूल गए। अरे चाची 100 नहीं 1000 साल जिए। अरे अरे क्या बात कर रहे हो यार? अरे चाची तो यहीं आ रही। अरे हमको छुपा ले यार, कोई छुपा ले यार। अरे चाची चाची चाचा यहीं है, इधर इधर आओ आओ। हाँ अरे भट्ट गवार कहे यार, हमको बचा ले यार। अब मजा आएगी, अब लहसुन लगेगा। हमने कहा था कि सामान लेके आओ, तुम यहाँ पटाखे दगा रहे हो। पटाखा? अरे वो पटाखा होता है, पटाखा। बहुत ज्ञान दे रहे हो, बहुत ज्ञान दे रहे हो, बहुत ज्ञान दे रहे हो। और तुम? अरे नहीं, जा ही रहे थे। तुम तो डर रहे नहीं। चलो चलो आगे चलो। अरे चल रहे हैं, चल रहे हैं। दे दियो ज्ञान, छूट गया तुम्हारा पटाखा।